तो समस्त को नमस्कार। आपण मैंने जानिछन गोटे वीडियो मुझे कही दुई तीन टा जिनिस इहादे मुझे आपन को बतावा लगी जाए ओल्टोस आयुर्वेद कंपनी रो हिल सिरप। ई सिरप रो काम होचे प्योरली आयुर्वेदिक रहे। ई तुलसी और मोहरी तैयारी जेनटा कि प्रत्येक व्यक्ति के जदि खांसी होतिबा छोट छुआर नहीं बड़ तक खांसी होतिबा ठंडा रोतिबा आपण मैंने जदि आपण परिवार इटा जदि रखीछन एक वर्ष छुआ के नहीं करी आपण इटा के व्यवहार करि पारबे। तार डोज भी अच्छे लेखा भी है आउ जदि आपण मैंने व्यवहार करबे एक दिन भितर खांसी और कम फकिनी पूरा आउट हो जावा और तार संगे संगे ठंडा के भी काम देवा। इतार दुई प्रकार प्रोडक्ट अच्छे सुगर फ्री रो भी कंपनी बनी हिल कफ सिरप प्लेनटा भी बनी आपण मानक जेनटा भी दरकार आपण नहीं पारबे और खांसी ठंडा ज्वर लसम भाइरस भी इटा नहीं पारे और आपण मैंने व्यवहार करूँ सुस्थ रहूँ परिवार खुशी रहूँ। जय ओल्टो जय हिंद नमस्कार।